1.5-2 लाख की गाड़ी में लोग कभी भी मिट्टी का तेल या डीजल नहीं डालते हैं क्योंकि इंजन खराब हो जाएगा। 2 लाख की गाड़ी की इतनी फिक्र है तो अपने शरीर में शराब या गुटखा डालने से पहले ये क्यों नहीं सोचते हो कि करोड़ों रुपए खर्च करने के बाद भी शरीर का एक भी पार्ट नहीं मिलेगा। मान लो यदि किडनी खराब हो गई तो क्या कोई 1 करोड़ में देगा? क्या कोई अपना लिवर देगा? क्या कोई अपना हार्ट देगा? कोई नहीं देगा। लेकिन 1 करोड़ में 50 गाड़ियां मिल जाएगी। इसलिए गाड़ी से ज्यादा अपने शरीर की फिक्र करो। दुनिया के लिए आप एक व्यक्ति हो सकते हो, लेकिन अपने परिवार के लिए आप पूरी दुनिया हो।